Hello my dear students, welcome back to my online class. In this class, as you know, in our 12th class RBSc syllabus, the first poem is The Noble Nature. The Noble Nature अपना जो syllabus में पहला poem है और आज अपन ये पढ़ेंगे. Let's learn. देखो, The Noble Nature poem is composed by Ben Jonson. Ben Jonson के द्वारा इसको कंपोज किया गया, इसको रचित किया गया. Ben Jonson born in 1573 and died in 1637. 1573 में ये पैदा हुए थे और 1637 में इनकी डेथ हो गई. और इनके बारे में देखो, इनकी जो क्वालिटीज़ है इनके बारे में. He was a versatile. Versatile का मतलब क्या होता है? देखो, बहुमुखी. बहुमुखी. He was a versatile and dominating. Dominating का मतलब प्रभावशाली. प्रभावशाली. He was a versatile and dominating literary personality. वे एक बहुमुखी और प्रभावशाली साहित्यिक प्रतिभा के धनी थे. और प्लेराइट मतलब नाटककार. वे नाटककार थे. नाटककार, पोएट, कवि, एक्टर, अभिनेता. वे अभिनेता थे. क्रिटिक, समीक्षक. वे समालोचक थे और कॉमेडियन थे. कॉमेडी पर आधारित भी उन्होंने कई रचनाएं रची. इन नोबल नेचर, उनके द्वारा जो ये नोबल नेचर पोएम है, इसके बारे में उन्होंने क्या बताया है, इसको देखो. ही कॉन्ट्रास्ट. कॉन्ट्रास्ट का मतलब क्या है? अंतर स्पष्ट करना, दो के बीच में अंतर को बताना, डिफरेंस बताना है. ही कॉन्ट्रास्ट. वे अंतर स्पष्ट करते हैं और जैसे कि कंपैरिजन करते हैं. किन में? ए मीनिंग. किन के बीच में कॉन्ट्रास्ट करते हैं? ए मीनिंगलेस, अर्थहीन. मीनिंगलेस का मतलब क्या है? अर्थहीन. एंड अनइम्प्रेसिव मतलब प्रभाव, जो प्रभावशाली न हो. इम्प्रेसिव प्रभावशाली, अनइम्प्रेसिव का मतलब जो प्रभावशाली न हो. अर्थहीन और प्रभावहीन. लॉन्ग लाइफ. एक प्रभावहीन और अर्थहीन लंबे जीवन की तुलना वे करते हैं. किससे करते हैं? ए शॉर्ट लाइफ, एक छोटे जीवन से, जो कैसा हो? फुल ऑफ हीरोइक. हीरोइक मतलब साहस पूर्ण या वीरतापूर्ण. साहसपूर्ण या वीरतापूर्ण. साहसपूर्ण और वीरतापूर्ण. एंड वर्चुअस डीड्स. वर्चुअस मतलब गुणशाली कार्य या अच्छे कार्य. तो एक बार फिर देखो, द नोबल नेचर पोएम है, ये किस बारे में है? इसमें क्या बताया है कवि ने? इसमें वे कॉन्ट्रास्ट करते हैं, मतलब दो के बीच में अंतर को बताते हैं और दो की तुलना भी करते हैं. ए मीनिंगलेस एंड अनइम्प्रेसिव लॉन्ग लाइफ. एक अर्थहीन और प्रभावहीन लंबे जीवन की तुलना वे एक छोटे साहसपूर्ण या वीरतापूर्ण और गुणशाली कार्य वाले जीवन से करते हैं. एक ऐसा छोटा जीवन हो जो साहसपूर्ण ढंग से जिया जाए और उस छोटी अवधि के दौरान, उस छोटे जीवन के दौरान गुणशाली कार्य हो, दूसरों की भलाई हो. इस तरह के जो कार्य हैं, उस कार्य में अंतर स्पष्ट करते हैं या उस कार्य की तुलना किससे करते हैं? एक अर्थहीन या प्रभावहीन लंबे जीवन की तुलना करते हैं. इन दो के बीच में उन्होंने डिफरेंस को बताया है, अंतर को बताया है. इनके बीच में कॉन्ट्रास्ट करते हैं कि दोनों में अंतर क्या है और कौन सा जीवन अच्छा होता है. और ये जो कॉन्ट्रास्ट करते हैं, दो के बीच में डिफरेंस को बताने का प्रयास उन्होंने किया है. किस तरह ढंग से? बाय ड्राइंग. ड्राइंग मतलब उद्धरण करना. बाय ड्राइंग टू सिंबल्स, दो प्रतीकों का उद्धरण करके, ऑफ नेचर.
नेचर मतलब प्रकृति, प्रकृति है, उससे दो प्रतीकों का उदाहरण करते हैं इस बात को बताने के लिए। छोटे एक प्रभावशाली छोटे जीवन है, उसको किससे जोड़ने के लिए या किससे तुलना करने के लिए एक अर्थहीन लंबे जीवन है, उससे बताने के लिए उन्होंने दो प्रतीकों का उदाहरण किया है और उनकी सहायता ली है। प्रकृति के दो प्रतीक कौन से हैं? एन ओक ट्री, एक ओक ट्री एंड ए लिली फ्लावर। ओक ट्री जैसे कि बलूत का पेड़ एक बहुत ही विशाल पेड़ होता है, और लिली फ्लावर है वो एक छोटा पौधा होता है जिसके फूल मई के महीने में खिलते हैं। ओक ट्री है वो 300 ईयर्स 300 साल जीता है, और लिली फ्लावर है लिव्स ए डे, लिव्स ए डे, एक दिन जीता है। तो इस छोटे जीवन को बताने के लिए और बेकार और अर्थहीन बड़े जीवन को बताने के लिए, लंबी आयु के जीवन को बताने के लिए प्रकृति से दो प्रतीकों का उदाहरण उन्होंने किया है। और वो कौन से हैं? एक तो ओक पेड़ को लिया है, और ओक पेड़ किसका प्रतीक है? यहाँ पर लंबे और बेकार और व्यर्थ जीवन का प्रतीक है। और लिली फ्लावर है वो छोटे और प्रभावशाली गुणशाली जीवन का प्रतीक है यहाँ पर। तो इस बात को बताने के लिए, इसमें कॉन्ट्रास्ट को बताने के लिए प्रकृति से दो प्रतीकों का उदाहरण किया है। और वो कौन से हैं? वो है एक तो ओक नामक पेड़, बलूत का पेड़, एक है लिली फ्लावर, एक लिली फ्लावर। और यहाँ पर इसको जैसे कि व्यर्थ क्यों कहा गया है? क्योंकि ये फ्लावर एंड फ्रूट है, वो नहीं देता है अपने जीवन काल के दौरान, फ्लावर और फ्रूट नहीं देता है, और इससे क्या है, किसी को खुशी नहीं मिलती है। लेकिन लिली फ्लावर एक दिन का होने के बावजूद भी क्या है, अपनी खुशबू और फूल देता है, वो भी मई के महीने में, जहाँ पर ज़्यादातर फूल है वो नहीं खिलते हैं। तो मई का महीना गर्म महीना होता है, और उस दौरान भी ये खिल कर क्या है, लोगों को खुशी देता है और अपनी ओर आकर्षित करता है। इसीलिए इसका जीवन है वो अच्छा जीवन और गुणशाली जीवन बताया गया है। तो यहाँ पर दो प्रतीकों का कवि ने उदाहरण किया है। इसमें मैसेज क्या देना चाहते हैं कवि? इसकी मैसेज देखो आप। द पोएट सेज दैट, कवि कहता है कि वी लिव इन डीड्स, हम डीड्स का मतलब क्या है? कार्य, वर्क्स, हम कार्यों में जीते हैं, नॉट इन ईयर्स, वर्षों में नहीं, हम वर्षों में नहीं जीते हैं, हम कार्यों में जीते हैं। इसका मतलब क्या है? इस बात से कवि का कहने का मतलब क्या है कि मनुष्य है वो कार्यों में जीता है, न कि वर्षों में। कार्य ही महत्वपूर्ण है जीवन में, और कार्य ही व्यक्ति की पहचान बताते हैं, और कार्य से ही व्यक्ति है अपने यश प्रसिद्धि को प्राप्त करता है। और अच्छे उसके जो कार्य यदि अच्छे होते हैं तो वह अच्छा कहलाता है, और यदि उसके कार्य बेकार होते हैं तो वह अच्छा नहीं माना जाता है। इसीलिए कवि कहते हैं कि हम कार्यों में जीते हैं, न कि सालों में। कोई ज़्यादा जीने से कोई अच्छा नहीं होता है, कम आयु में भी एक इंसान है वो अच्छे कर्म करके अच्छा बन सकता है और यश को प्राप्त कर सकता है, अपना जीवन बेहतर बना सकता है। कवि का कहने का मतलब यही है, और यही इस पोएम से कवि हमें संदेश देना चाहते हैं। आगे देखो, तो कवि क्या कहता है कि द पोएट सेज दैट वी लिव इन डीड्स, हम कार्यों में जीते हैं, नॉट इन ईयर्स, वर्षों में नहीं। बिकॉज, क्योंकि वर्थ का मतलब क्या है? महत्व है। वर्थ ऑफ ह्यूमन लाइफ, मानव जीवन का जो महत्व है, इज मेजर्ड, आंका जाता है, नापा या मापा जाता है, नॉट इन ईयर्स। व्यक्ति या मानव जीवन का जो महत्व है वो वर्षों में नहीं आंका जाता है, बट ऑन द बेसिस ऑफ अचीवमेंट्स एंड नोबल एक्ट्स। अचीवमेंट्स उपलब्धियां, नोबल एक्ट्स का मतलब अच्छे कार्य, अच्छे कर्म, महान कार्य। तो कवि क्या कहता है कि हम कार्यों में जीते हैं, सालों में नहीं जीते हैं। क्यों? क्योंकि मानव जीवन का महत्व है वो वर्षों में नहीं आंका जाता है,
वो किस आधार पर आंका जाता है? वो मानव के अच्छे कर्म, महान कार्य और उपलब्धियों के आधार पर आंका जाता है। मानव का जो जीवन है वो उसके उपलब्धियों और अच्छे कर्मों के आधार पर आंका जाता है, न कि वर्षों में, कि ज्यादा वर्ष जी लिया तो उससे मानव जीवन का जीवन अच्छा और बड़ा हो गया, ऐसा नहीं है। कवि का कहने का मतलब ये दैट किसके लिए आया है? यहाँ पर नोबल एक्ट्स के लिए, नोबल एक्ट्स के लिए दैट आया है। और उसके जो अच्छे कार्य हैं, लीव मतलब छोड़ना, लीव का मतलब क्या है? छोड़ना। इम्प्रिंट्स का मतलब छाप या पहचान, छाप या पहचान। ऑन द एटर्निटी ऑफ लाइफ, एटर्निटी ऑफ लाइफ मतलब चीरकाल तक, चीरकाल तक, सदा के लिए। और सदा के लिए उसके ये अच्छे कार्य हैं, वो उसके लिए छाप छोड़ते हैं। छाप छोड़ने का मतलब क्या है? यदि अच्छे कर्म करके कोई इंसान चला भी जाता है तो उसके अच्छे कार्यों को, उसके अच्छे कर्मों को आगे आने वाली पीढ़ियां भी सदा याद रखती है। इसीलिए अच्छे कर्म और अच्छे जीवन का बड़ा महत्व होता है। और ऐसा नहीं कि उसके लिए ज़्यादा जिया जाए, लंबी आयु की आवश्यकता हो, ऐसा नहीं है। तो कवि का कहने का मतलब ये है। इसीलिए आप समझ गए होंगे कि ये जो पोएम है, इस पोएम से कवि का यहाँ पर कहने का मतलब क्या है, और इस कवि ये जो कविता है, ये जो पोएम है वो किस बारे में है? वो है अच्छे गुणों के बारे में। चलो इस पोएम को पढ़ते हैं, लेट्स लर्न। आपकी जो पोएम है वो देखो, द नोबल नेचर, किसके द्वारा कंपोज की गई? बेन जॉनसन के द्वारा। बेन जॉनसन के बारे में हमने पढ़ा कि ये किस तरह के कवि हैं। ये प्रकृति प्रेमी कवि हैं, जैसा कि प्रकृति के बारे में उन्होंने लिखा है और व्यक्ति के गुणों के बारे में लिखा है। तो जैसे कि ये नाटककार भी हैं, कवि भी हैं, अभिनेता भी है, समीक्षक भी है, कॉमेडियन भी है, हर तरह की रचनाएं इन्होंने रची है। तो द नोबल नेचर को देखो, यहाँ पर नेचर का, नोबल का अर्थ क्या होता है? नोबल का अर्थ होता है, देखो यहाँ पर है सिविलाइज्ड। नोबल का अर्थ यहाँ पर क्या है? सिविलाइज्ड। सिविलाइज्ड का मतलब क्या होता है? सभ्य। और नेचर का अर्थ क्या है? यहाँ पर प्रकृति, व्यवहार। मैं व्यवहार भी कह सकता हूँ। और जैसा कि प्रकृति की बात करें, अपने प्रकृति की बात करें तो प्रकृति एक नेचर भी हो गया है। यहाँ पर आसपास का जो एनवायरनमेंट है वो भी, उसे भी प्रकृति कहते हैं। और मानव जीवन का जो स्वभाव है उसको भी नेचर कहते हैं। तो यहाँ पर नेचर से मतलब क्या है? व्यवहार। और नोबल का मतलब सिविलाइज्ड। सिविलाइज्ड मतलब सभ्य, सभ्य व्यवहार। सभ्य व्यवहार या उत्तम या अच्छा, अच्छा या उत्तम स्वभाव। मैं इसको क्या है, जैसे कि और क्या कहते हैं? स्वभाव भी कह दो, चाहे अच्छा स्वभाव। तो नोबल नेचर का मतलब क्या है? अच्छा स्वभाव। अब इसमें देखो, ये जो पोएम है, ये पोएम क्या है? ये है एक लिरिक। इट इज ए लिरिक, ए लिरिक। ये पोएम क्या है? लिरिक है एक। और लिरिक होता क्या है? इसको देखो, ए लिरिक इज ए शॉर्ट पोएम। एक छोटी कविता होती है, जैसा कि आप देख रहे हो ये एक छोटी कविता है। ए लिरिक इज ए शॉर्ट पोएम टू बी संग, गाए जाने के लिए एक छोटी कविता होती है, गाकर सुनाने के लिए। एंड रिफ्लेक्ट्स, और रिफ्लेक्ट करती है, किस बात को शो या उजागर करती है? पर्सनल इमोशंस। पर्सनल मतलब जो गाने वाला है वो खुद अपनी व्यक्तिगत भावों को उजागर करता है। इमोशंस मतलब भाव, अपने खुद के भावों को उजागर करता है। और वो भाव उसके किस तरह के होते हैं? लाइक लव एंड हेट, प्रेम और नफरत से संबंधित अब उसके जो भाव हैं वो लिरिक, एक गाने लायक कविता के माध्यम से वह गाकर उजागर करता है। वो अपने पर्सनल भावों को, अपने पर्सनल फीलिंग को उजागर करता है, उसे लिरिक कहते हैं। तो देखो, हम इस पोएम को पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये पर्सनल, अपने जो व्यक्त किए जाने वाले पर्सनल फीलिंग्स या इमोशंस है या नहीं है, इसको हम देखेंगे। यदि है तो ये पोएम लिरिक है, और यदि ऐसा नहीं है तो ये पोएम लिरिक नहीं है।
इसी के साथ देखो आप, जैसा कि और देखो ओड, एक ओड भी होता है। ओड का मतलब क्या है, यहाँ पर लिरिक होता है, वैसे ही ओड है। ये क्या है, लिटरेरी टर्म्स है, ये साहित्यिक शब्द हैं। जैसे कि ओड है, एक आता है बैलेड, एक क्या आता है, एक आ जाता है जैसा कि बैलेड की बात करें अपन, एक आता है बैलेड। और बैलेड को क्या है, विलेज सॉन्ग कहते हैं या फोक सॉन्ग कह सकते हैं अपन, फोक सॉन्ग। और ये समूह में गाया जाता है। इट इज संग इन कोरस। कोरस का मतलब होता है समूह है। तो यहां पर ये जो पोएम है ये क्या है, एक लिरिक है। लिरिक क्या होता है, गाई जाने वाली कविता होती है और अपने पर्सनल भावों को क्या है, व्यक्त करता है इसमें गाने वाला। एक होता है ओड, ये सब क्या है, लिटरेरी टर्म्स हैं, लिटरेरी टर्म, साहित्यिक शब्द, ये सब साहित्यिक शब्द हैं। और उसी तरह ओड, ओड क्या होता है, इज एड्रेस टू समबडी और समथिंग। इसमें कोई वस्तु, कोई चीज या कोई व्यक्ति होता है, उसी को संबोधित किया जाता है। जिस कविता में कवि किसी एक को संबोधित करता है वो लिरिक नहीं है, वो ओड होता है। याद रखना इस बात को। अगला देखो, तीसरा बैलेड की बात करते हैं। बैलेड क्या होता है, विलेज या फोक सॉन्ग होता है, एक ग्राम्य गीत कह सकते हैं इसको। इट इज संग इन कोरस, ये समूह में गाया जाता है, ये समूह में गाया जाता है। और इसमें कोई देवता या कोई नायक या कोई हीरो वगैरह होता है, पुराने जमाने से चला आ रहा होता है, उसके गुणगान इसमें किए जाते हैं, उसके गीत गाए जाते हैं, जैसे कि राजस्थान में गाए जाते हैं बाबू जी, तेजा जी, इस तरह के। तो यहाँ पर ये इसको बैलेड कहते हैं। एक जैसे कि क्या है, एपिक, एपिक महाकाव्य जैसे कि रामायण है, महाभारत है, इस तरह से ये सारे क्या है, लिटरेरी टर्म्स है। तो आप समझ गए कि ये लिरिक पोएम है, और लिरिक है या नहीं है इस पोएम को पढ़ेंगे तो पता चलेगा। आगे चलो, इस पोएम को अपन पढ़ते हैं। यहां से स्टार्ट हो रही है, इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री। इट इज नॉट, यहां पर देखो आप, इट इज नॉट, ऐसा नहीं है। क्या नहीं है, ग्रोइंग लाइक ए ट्री, एक पेड़ की तरह बढ़ना। मतलब पेड़ है, कई वर्ष लेता है बढ़ने में, विशाल बनने में। तो यहां पर क्या है, ऐसा नहीं है, मतलब यह जरूरी नहीं है, पेड़ की तरह बढ़ना जरूरी नहीं है। इन बल्क, बल्क का अर्थ क्या होता है, विशाल। बल्क मतलब विशाल, बल्कि इन साइज, साइज में क्या, लार्ज इन साइज। जैसे कि क्या कहेंगे, लार्ज इन साइज, लार्ज इन साइज। बल्क अर्थ क्या है, विशाल या साइज में बड़ा। डॉथ, डॉथ ये ओड यूज है, इसका मतलब होता है डज। डॉथ का यहां पर, क्योंकि ये यहां पर क्या है, एक वचन के लिए इसका यूज हुआ है, इसलिए क्या आ जाएगा, डज। जैसे कि मैन, मैन का अर्थ क्या है यहां पर, मानव। मैन का अर्थ क्या है, मानव। और मानव के लिए क्या है, इसीलिए डज आएगा। वैसे प्लूरल होता है यहां पर कुछ, तो क्या आ जाता है, डू आ जाता है। तो डॉथ का अर्थ या तो डू या डज, तो यहां पर ये डज आएगा। ये डज का या डू का ओल्ड यूज है, पुराने जमाने में इसका यूज किया जाता था। तो डॉथ मेक, मेक मतलब बनाना। मेक का अर्थ क्या है, बनना या बनाना, बनना या बनाना। मैन मानव, बेटर अच्छा, बी मतलब होना। बेटर का मतलब क्या है, अच्छा, और बी का मतलब होना या बनना, बनना या होना। तो इस यहां पर क्या है, ये दो लाइन्स हैं, इनका मतलब क्या है देखो, इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री इन बल्क, विशाल रूप में पेड़ की तरह बढ़ना नहीं होता है। क्या नहीं होता है, इससे डज मेक मैन बेटर भी, क्या इससे व्यक्ति महान बनता है, ऐसा नहीं है। पेड़ की तरह विशाल बढ़ना, पेड़ की तरह लंबी आयु जीना, ऐसा नहीं है। क्या मानव अच्छा बन सकता है, इसका मतलब यह है कि कभी भी पेड़ की तरह लंबी आयु जीने से मानव अच्छा या महान नहीं बन सकता। याद रखो इन दो लाइन का मतलब क्या है। फिर से देखो,
कवि क्या कहना चाहते हैं इन 2 लाइनों से? कवि कहना चाहते हैं कि एक व्यक्ति है वो पेड़ की तरह लंबी आयु जीने से कभी भी अच्छा या महान नहीं बन सकता। बस ये 2 लाइन का यही मतलब है, लंबी आयु जीने से कोई महान नहीं बन सकता। आगे वो कहेंगे कि महान किस तरह से बन सकते हैं, जैसा कि हमने पहले पढ़ा अच्छे कर्म से। आगे की लाइन देखो, और का मतलब या स्टैंडिंग। स्टैंडिंग मतलब ठहरे रहना, टिके रहना। स्टैंडिंग का मतलब क्या है? टिके रहना या ठहरे रहना। लॉन्ग, लंबी आयु। लॉन्ग का मतलब क्या है? लंबी आयु। एन ओक है, और स्टैंडिंग लॉन्ग एन ओक है, इसका मतलब क्या है? ओक नामक पेड़, ये पेड़ है, यहाँ पर ट्री है। ओक नामक पेड़ जो 300 साल जीता है। ये कितने साल जीता है? 300 साल। जो 300 साल तक टिके रहता है, तो उसकी तरह क्या है? लंबी आयु जीने से कोई अच्छा या महान नहीं बन सकता। ये ओक नामक पेड़ की पहचान बताई गई है। ओक नामक पेड़ 300 ईयर्स, 300 साल जीता है। ये कितने साल जीता है? 300 साल जीता है। तो 300 साल जीने वाला ओक नामक पेड़ है, उसकी तरह लंबी आयु जीने से कोई महान नहीं बन सकता। आगे क्या बताते हैं? टू फॉल। टू फॉल का मतलब क्या है यहाँ पर? टू फॉल का अर्थ है गिरना। ये इन्फिनेटिव वर्ब है। टू के आगे वर्ब की पहली फॉर्म, ये इन्फिनेटिव हो गई, तो इसका अर्थ यहां पर क्या है? गिरना। टू फॉल ए लॉग, ए लॉग, ये लॉन्ग नहीं है, सॉरी, ये लॉग है, LOG, लॉग। टू फॉल ए लॉग। ए लॉग का अर्थ क्या होता है? लट्ठा। जैसे कि पेड़ का लट्ठा होता है जो सूख कर गिर जाता है, ये टू फॉल ए लॉग एट लास्ट। लास्ट का मतलब क्या है? अंत में। लास्ट मतलब अंत में। अंत में वह एक लट्ठे की तरह गिर जाता है, क्योंकि जैसे 300 साल उसके पूरे होते हैं वह सूख जाता है और उसके डाले हैं, उसके लट्ठे हैं, वो टूट टूट कर गिर जाते हैं। ड्राई का मतलब सूखा, सूखा या सूख जाना। और बाल्ड का मतलब विदाउट लीव्स, विदाउट लीव्स, बिना पत्तियों के। ड्राई का मतलब क्या है? सूखा। और विदाउट लीव्स का मतलब क्या है? बिना पत्तियों के, बिना पत्तियों के। देखो, बाल्ड करते विदाउट लीव्स। विदाउट लीव्स का मतलब जो बिना पत्तियों के हो। पत्तियां जैसे ही सूखता है तो पत्तियां झड़ जाती हैं। एंड सियर, सियर का अर्थ क्या है? विदर्ड। विदर्ड, विदर्ड का अर्थ क्या होता है? मुरझाया हुआ, मुरझाया हुआ। मुरझाना नहीं होता है, मुरझाना वर्ब होती है, ये वर्ब नहीं है, एडजेक्टिव है। इसका अर्थ मुरझाया हुआ। तो जैसे ही उसकी साल पूरे होते हैं वह पहले मुरझाना शुरू होता है। मुरझाते कि उसके पत्तियां झड़ जाती हैं, और पत्तियां झड़ने के बाद में वह सूख जाता है, और सूखने के बाद में लास्ट में लट्ठों के रूप में वह गिरना शुरू हो जाता है, वह गिर जाता है। इसलिए इस तरह से उसकी पूरी उम्र पूरी बीत जाती है, लेकिन उसका इतना लंबा जीवन व्यर्थ चला जाता है, क्योंकि वह उसने अपने जीवन काल में, ओक नामक पेड़ ने अपने जीवन काल में कभी भी फूल और फल नहीं दिए किसी को। क्योंकि हमें खुशियां किससे मिलती है? हर जीव को खुशियां किससे मिलेगी? फूल और फलों से। फल क्या है? हर जीव खाते हैं, इसलिए उनसे खुशियां मिलती हैं। और ये पेड़ कभी भी अपनी जीवन काल के दौरान ऐसा नहीं करता है, इसीलिए उसका जीवन व्यर्थ चला जाता है। इसीलिए इनका एग्जाम्पल है, उससे कवि ये कहता है कि व्यक्ति को क्या है? ओक नामक पेड़ की तरह लंबी आयु जीने की जरूरत नहीं होती है। छोटी आयु में भी अच्छे कर्म करके कोई महान बन सकता है, अचीवमेंट्स को हासिल कर सकता है, उपलब्धियों को हासिल कर सकता है। तो ये था यहाँ पर फर्स्ट जो पार्ट है पोएम का, इसको हमने समझा। और सेकंड में इसमें उन्होंने क्या है? बड़े जीवन के बारे में बताया है, और साथ में एग्जाम्पल लिया है ओक नामक पेड़ का। आगे वाला पार्ट है उसमें छोटे जीवन का और अच्छे गुणों का महत्व बताया है, और एग्जाम्पल लिया है लिली फूल का। ए लिली, लिली क्या है? ये एक फ्लावर है, ये फूल है। ए लिली ऑफ ए डे, ए डे का मतलब क्या है? एक दिन।
एक दिन जीता है ये। एक दिन का मतलब जैसे ही सूर्योदय होता है ये खिलता है, ब्लूम होता है, ये खिलता है और पूरे दिन के दौरान सरवाइव करता है, जीता है, जीवित रहता है। और जैसे रात आती है तो रात के दौरान ये क्या करता है, ये नीचे गिर जाता है, ये झड़ जाता है और इस तरह से नष्ट हो जाता है। इसीलिए कवि यहाँ पर ये भी कहते हैं कि ये दिन का ही फूल होता है, रात का नहीं होता। इसको एक पहचान दी गई है कि दिन का फूल, ए लिली ऑफ ए डे, दिन का फूल कहा गया है इसको, क्योंकि ये दिन के दौरान ही जीवित रहता है। इज फेरर, फेरर को देखो यहाँ पर है, फेरर ये कंपेरेटिव डिग्री है, यहाँ पर तुलनात्मक दृष्टि से सुंदर है, तुलनात्मक दृष्टि से सुंदर, काफी सुंदर कह सकते हैं। फार का मतलब क्या है, देखो ये डिग्री है, फार यहाँ पर डिग्री है और इसका अर्थ है वेरी मच, इसका अर्थ है वेरी मच। यहां पर फार का अर्थ क्या है, डिग्री है और इसका अर्थ है वेरी मच। वेरी मच का मतलब क्या है, बहुत और बहुत सुंदर। यहां पर फेरर फार का अर्थ क्या लगाएंगे, बहुत सुंदर। इज फेरर फार इन मे, मे का मतलब मई का महीना, और मई के महीने में यह बहुत सुंदर होता है, क्योंकि मई के महीने में दूसरे फूल हमें बहुत ही कम दिखाई देते हैं, न के बराबर दिखाई देते हैं, और हमें फूल लिली का दिखाई देता है। इसलिए मई के महीने में सर्वाधिक सुंदर होता है, ये सर्वाधिक सुंदर दिखाई देता है। इसके अगली लाइन है ओल्दो, मतलब यद्यपि। ओल्दो का अर्थ क्या है, यद्यपि। यद्यपि इट फॉल, इट फॉल का मतलब यह गिर जाता है, यह फूल गिर जाता है, एंड डाई और मर जाता है, नष्ट हो जाता है। दैट नाइट का मतलब उसी रात, दिन के दौरान ये टिका रहता है, सुबह खिला और दिन के दौरान टिका रहा, और रात है उसी रात, जो सामने रात आती है उसी रात ये गिर जाता है और मर जाता है, मतलब नष्ट हो जाता है। इसलिए ये एक दिन का फूल होता है। इट वाज, जो ये नष्ट हुआ, इस फूल की बात करता है कभी। इट वाज द प्लांट, ये प्लांट था, प्लांट का मतलब पौधा, लिली का पौधा था, एंड फ्लावर और फूल था, ऑफ लाइट, लाइट का मतलब क्या, प्रकाश। कवि यहां पर क्या कहते हैं, कवि कहते हैं कि यह प्रकाश का पौधा और फूल था। यहां पर लिली को प्रकाश का फूल और पौधा कहा है। इसके अर्थ क्या है, प्रकाश का मतलब है, कवि के यहां पर दो मतलब हैं। एक तो ये कि ये दिन के दौरान सरवाइव करता है बस, इसीलिए क्या है, सनलाइट होती है दिन के दौरान, इसलिए इसको फ्लावर ऑफ लाइट कहा है। दूसरा क्या है, यह हमें खुशियां देता है, जॉय देता है। ये क्या देता है हमें, जॉय। सबको क्या है, अपनी ओर आकर्षित करता है सुंदर होने के कारण। इसीलिए सुंदरता की तरफ कोई आकर्षित क्यों होता है, उसे जब होता है तो उसे खुशी मिलती है, इसीलिए लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट करता, आकर्षित करता और उनको खुशी देता है। और ये भी किसका प्रतीक है, ये भी प्रकाश का प्रतीक होता है। इसीलिए यहाँ पर कवि ने फ्लावर ऑफ लाइट कहा है, इसको प्रकाश का फूल कहा है। आगे देखो, लास्ट ये कपलेट है, लास्ट की जो दो लाइन है इनको देखो। इन स्मॉल प्रोपोर्शंस, प्रोपोर्शंस का मतलब क्या है, रेशियो, रेशियो का मतलब अनुपात। इन स्मॉल प्रोपोर्शन, स्मॉल का अर्थ क्या है यहाँ पर, कम, कम अनुपात में। इन स्मॉल प्रोपोर्शन विद जस्ट ब्यूटी सी, जस्ट का मतलब यहां पर है एग्जैक्टली, एग्जैक्टली मतलब रियली, वास्तव में। इसका मतलब क्या है, रियली, वास्तव में। ब्यूटी सी, सी मतलब देखना, ब्यूटीज मतलब सुंदरताएं। तो कवि क्या कहता है पहली लाइन से, वास्तव में या एग्जैक्टली या रियली हम कम अनुपात में सुंदरताओं को देखते हैं। ऐसा नहीं है हमें हर कहीं पर भी देखें सुंदर ही सुंदर सब कुछ नज़ारा दिखाई देता है, हर चीज़ सुंदर दिखाई देती है, ऐसा नहीं। जीवन में बहुत ही कम सौंदर्य देखने को मिलता है, कम सुंदर वस्तुएं या कम सुंदर चीज़ें देखने को मिलती है। इसलिए कवि कहते हैं कि जब भी किसी सुंदर चीज़ पर नज़र पड़ती है तो हमें खुशी मिलती है। क्यों? क्योंकि हम कम अनुपात में सुंदरताओं को देखते हैं। एंड इन शॉर्ट मेजर्स, और देखो आगे लास्ट में क्या कहा है, शॉर्ट का मतलब छोटा, मेजर्स का मतलब क्या है, पीरियड, टाइम पीरियड, पीरियड या स्पैन, स्पैन
स्पैन को भी क्या है, अब छोटा पीरियड, टाइम पीरियड कहते हैं, छोटी अवधि कहते हैं। तो कम समय हिंदी में क्या कहेंगे अपन, कम समय कहेंगे इसको। मेजर्स का मतलब समय और शॉर्ट का मतलब क्या है, कम। एंड इन शॉर्ट मेजर्स, और कम समय में लाइफ में परफेक्ट भी। ये देखो लाइफ में परफेक्ट भी, ये यहाँ पर पोएम का एक सारांश है, वो लास्ट में आ गया। कवि का कहने का मतलब क्या है, इस कवि से क्या शिक्षा मिलती, इस पोएम से क्या शिक्षा मिलती है इस, और कवि इसके माध्यम से हमें क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं, वो यहाँ पर आ गई। क्या कहते हैं कवि, एंड इन शॉर्ट मेजर्स, और कम समय में लाइफ में परफेक्ट। परफेक्ट मतलब पूर्ण, जीवन पूर्ण, भी मतलब बनना होना, पूर्ण हो सकता है, अच्छा हो सकता है, इसके लिए लंबी आयु जीने की जरूरत नहीं होती है। तो इस कविता से कवि का कहने का मतलब यही है कि कम समय में हम जीवन को अच्छा बना सकते हैं, हमारा जीवन अच्छा हो सकता है यदि हम अच्छे कर्म करें तो। और इसके लिए प्रकृति से दो प्रतीकों का उदाहरण करता है, और वो दो प्रतीक कौन से हैं, वो दो प्रतीक हैं, एक तो ओक नामक पेड़ और एक लिली का फ्लावर। अब लास्ट में हम इस पोएम में हम फिगर्स ऑफ स्पीच की चर्चा करते हैं, फिगर्स ऑफ स्पीच, अलंकारों की। फिगर्स ऑफ स्पीच देखो जरा, फिगर्स ऑफ स्पीच, इसको हिंदी में क्या कहते हैं, अलंकार। कितने अलंकारों का, कितने फिगर्स ऑफ स्पीच का इस पोएम में कवि ने यूज किया है, ये देखो। सबसे पहले तो देखो, इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री। लाइक क्या है यहाँ, सिमिली है, सिमिली। सिमिली क्या होती है, जब लाइक और एज जैसे शब्दों को काम में लेकर किन्हीं दो चीजों से तुलना की जाती है, उसको सिमिली कहते हैं। उपमा, हिंदी में क्या कहते हैं, उपमा। तो यहां पर क्या कहते हैं, क्या इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री, यहां पर क्या है, मानव की तुलना, एक लंबे जीवन की तुलना पेड़ से करते हैं, और लाइक वर्ड का यूज किया इसीलिए सिमिली का यूज हुआ है यहां पर। अगली लाइन में देखो, इन बल्क, विशाल रूप में, डज मेक मैन बेटर बी। यहां पर भी देखो फिगर्स ऑफ स्पीच का यूज हुआ है। कौन से हैं फिगर्स ऑफ स्पीच, यहां पर एक तो ये देखो अलिट्रेशन का, एम, मेक, मैन, एम और एम का रिपीटेशन हुआ है, बेटर बी का रिपीटेशन हुआ है, इसीलिए अलिट्रेशन है ये क्या है, अलिट्रेशन। उसी तरह से देखो मैक, मैन, यहां पर ये ए और यहां पर ये ए, यहां पर सेम वोवेल साउंड का यहां पर यूज हुआ है, इसलिए एजोनेंस, एजोनेंस का यूज हुआ है। तो एक फिगर ऑफ स्पीच एजोनेंस हो गई, अलिट्रेशन हो गई और सिमिली हो गई। आगे देखो यहां पर और क्या है, इसके नेक्स्ट बात करें तो यहां इस लाइन में देखो आप, फेरर फार, ये देखो अलिट्रेशन का यूज हुआ है, एफ और एफ रिपीटेशन हुआ है, यहां पर अलिट्रेशन का यूज हो गया। आगे यहां पर डाई, डाई को देखो मरना, और ये किसके लिए यूज आया, फ्लावर के लिए। और डाई वर्ड है, पर्सन के लिए यूज होता है, इसीलिए पर्सोनिफिकेशन है। यहां पर कौन से फिगर्स ऑफ स्पीच का यूज किया गया है, यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन का यूज हुआ है। इसके बाद में देखो इसकी राइम स्कीम, ये इतने फिगर्स ऑफ स्पीच है यहाँ पर, और लास्ट में हम राइम स्कीम को देखते हैं। राइम स्कीम को देखो यहाँ पर तुकबंदी, जैसा कि हिंदी में कहते हैं। पहला वर्ड है, आखिरी से लेते हैं, ट्री, ई साउंड देता है और बी सेम साउंड है, और तीसरा ईयर्स, ये अलग है, इसीलिए सेम है, ट्री और बी सेम साउंड दे रहा है, इसीलिए यहाँ पर ए और ए, ये यहां पर राइम स्कीम है, ए और ए। अगली तीसरी लाइन है, ईयर्स एंड सीयर सेम साउंड है, तो इसको हम देंगे बी और बी, ये बी और बी हो गया। इसके बाद में आगे चर्चा करते हैं, ये देखो डे और मे, ये सेम साउंड है, इसीलिए सी और सी हो गया। और आगे देखो नाइट और लाइट, नाइट और लाइट आखिरी में सेम साउंड दे रहा है यहाँ पर दोनों वर्ड्स, इसीलिए डी और डी हो गए। और इसके बाद में देखो सी और बी, ये भी सेम है, लेकिन ये पहले से मिलते जुलते हैं। पहला कौन सा, ट्री और बी, ट्री बी, सी बी सेम है, इसीलिए यहाँ पर हम ए और ए लगाएंगे, न कि ई लगाएंगे। ये इसकी राइम स्कीम हो गई, ये इसकी तुकबंदी होगी। तो ये पूरा पोएम हुआ, और इसके जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको सेंड कर दूंगा। ओके, थैंक्स, दैट्स ऑल इन दिस क्लास।